हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका प्रोडक्ट जानकारी पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले वोल्टास 1.4 टन 5 स्टार फिक्स्ड स्पीड विंडो एसी के बारे में, जिसे एट प्रेजेंट आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से परचेज कर सकते हो फ्रॉम अमेजन फॉर 26,990 रुपीज़ ओनली। अब बात है इसके फीचर्स पर, तो सबसे पहले इसकी कैपेसिटी के बारे में आपको टाइटल बता चुका है। इस कैपेसिटी इज 1.4 टन दैट इज सुटेबल फॉर मीडियम साइज रूम्स दैट इज रूम्स विद अराउंड 150 स्क्वायर फीट। इसके साथ ही इसकी कंप्रेसर की बात करें तो ये प्योर कॉपर की है, जिससे इसकी परफॉर्मेंस तो अच्छी होती है, बेटर कूलिंग प्रोवाइड करता है ये एसी, और इसके साथ ही इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है। मोर ओवर इसे आप बिना स्टेबलाइजर के भी ऑपरेट कर सकते हो, अनलेस एंड अनटिल कुछ ज़्यादा ही कम आपके घर में वोल्टेज ना होता हो या फिर कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा आता हो। अगर नॉर्मली वोल्टेज 150 से लेके 250 के बीच में रहता है तो आपको स्टेबलाइजर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो लास्टली इस एसी में आपको 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल रही है, पर 4 ईयर्स की वारंटी मिल रही है इसके कंप्रेसर पर। सो इफ़ यू फाइंड कि ये एसी आपके लिए यूज़फुल है और आप परचेस करना चाहते हो तो आप अमेजन से परचेस कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। इसके अलावा और भी सिमिलर टाइप एसीज के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिससे आपको और भी चॉइस मिल सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कुछ सवाल को कमेंट करें और लगातार ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।